हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं। मैं आपकी फ्रेंड सहिता। देखिए, बारिश का मौसम चालू हो गया। बारिश के मौसम में अधिकतर तबीयत खराब हो जाती है सबकी। सर्दी खांसी बुखार ये आम समस्या है। मेरे को भी सर्दी खांसी बुखार हो जाता है। तो मैं आपको आयुर्वेदिक नुस्खा बताऊंगी। ये देखिए, ये अदरक का टुकड़ा है। ये अदरक का टुकड़ा है। काली मिर्च के 5, 2 इलायची है। ये तुलसी का पत्ता, ये तुलसी। इसको आपको 2 टाइम चाय बना के पीनी है। तो देखिए, अगर आप सही रहेंगे तो तभी तो आप मेरा वीडियो देख पाएंगे। मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलती। ओके, बाय।